हेलो, कैसे आप सब लोग। वेलकम बैक टू माय चैनल। आई होप आपको मेरे ब्लॉग्स अच्छे लग रहे होंगे। वीडियो शुरू होने से पहले मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। और आज मैं एक बहुत बहुत अच्छी अमेजिंग लोकेशन पे आई हूँ। ये एक गैस स्टेशन। दिस इज़ नॉट एन ओरिजिनल, क्या कहते हैं इसको, हाँ, आम सा गैस स्टेशन नहीं है। ये गैस स्टेशन बड़ा ही यूनिक सा गैस स्टेशन है। तो ये गैस स्टेशन कोई ऑर्डिनरी गैस स्टेशन नहीं है। इसमें ऑलमोस्ट 120 पंप्स लगे हुए हैं और ये जगह 75 स्क्वायर फीट 1000 स्क्वायर फीट के हिसाब से है जगह। और यहाँ हर वो चीज़ मिलेंगी। और ये यहाँ का बेस्ट फेमस बुगीज बुगीज सॉरी अगर मैंने प्रोनाउंस गलत किया हो तो, गैस स्टेशन है। यहाँ आपको हर चीज़ मिल जाएगी। यहाँ दे आर वेरी वेल नोन फॉर बिस्किट, बर्गर्स, ड्रिंक्स, सॉफ्ट ड्रिंक्स, स्लशीज, एवरीथिंग। ऑल द वे आप लोगों के लिए आए हैं हम इधर इन टेनेसी। सो आज का ब्लॉग करते हैं शुरू। लेट्स गो। ये देखिए यहाँ का मोस्ट फेमस गैस स्टेशन। और जाने से पहले एक बात, मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें जिसने नहीं किया। और एक बात तो मैं आपको बताना भूल गई, यहाँ पे ऑलमोस्ट 350 एम्प्लॉयज़ काम करते हैं एवरी डे। और ये 24 आवर्स ओपन रहता है, 7 डेज अ वीक। और आई एम सो एक्साइटेड टू शो यू। ये बहुत अच्छी जगह है, बहुत यूनिक लगा। मैंने क्यों ना आपको ये जगह दिखाई जाए मेरे थ्रू, आप लोग भी देखें, एंजॉय करें। इट्स द बिगेस्ट गैस स्टेशन इन टेनेसी। आपने कभी सोचा था यहाँ गैस स्टेशन में ग्रिल्स मिलेगी? जी हाँ, तो ये बुगीज है। यहाँ आपको हर चीज़ मिल जाएगी। सो लेट्स गो इन। यहाँ पे कोई ऑलमोस्ट कितने सारे लोग आते हैं, आराम से आप लगा लें 2-3 हज़ार लोग आते हैं। चलो लुक एट दैट, कितनी दुनिया आई हुई है इधर। इट्स अ ह्यूज ह्यूज। और यहाँ आपको क्लोथ्स भी मिल जाएंगे एंटर होते ही, बिल्कुल एवरीथिंग। यहाँ हर वो चीज़ है जो आपको चाहिए। किसी को कपड़े चाहिए, कोई इंटरेस्टेड है यहाँ से शॉपिंग करने से, गो अहेड। ये देखिए, इट्स प्योर लेदर। Oh yeah, looks very real. मैं चाहती हूँ मैं आपको इस वीडियो में हर चीज़ कवर करवाऊँ जो आप लोग देखें। मैं चाहती हूँ आप इस वीडियो में हर वो चीज़ देखें मेरे थ्रू। और मुझे बताइए, ज़रूर कमेंट कीजिए कि कैसी है ये जगह, आपको कैसे लग रहे हैं। सो आई विल डू माई बेस्ट। वैसे आप लोगों के लिए आई हूँ, सो प्लीज़ वीडियो को एंजॉय कीजिए। अगर कोई इंटरेस्टेड है बुक्स परचेज करने में, आपको बुक्स भी मिल जाएंगे। ये सब यू कैन टेस्ट लेमन ग्रास, लोशन, वाइट टी, बॉडी स्प्रे। इंटरेस्टिंग बात है, यहाँ ब्लैंकेट्स भी है। ये देखिए यहाँ की प्राइस कितनी होगी, लेट मी चेक। $24। या इट्स वेरी नाइस। मुझे ये अच्छा लगा, इट्स वेरी नाइस, वेरी सॉफ्ट। और मेरी नज़र पड़ी इस पे, माचिस चेक कीजिए। गिरी ना। नाइस, वेरी यूनिक। ये सब डेकोरेशन के लिए, ये मुझे बहुत अच्छा लगा, वेरी नाइस, इंक्लूडिंग दिस, वेरी नाइस। यहाँ बेल्स भी हैं। ये देखिए, इट्स अ ड्रिंक डिस्पेंसर। This drink is made of stone। डाले इसमें, वेरी नाइस। ये हर चीज स्टोन की है, वेरी यूनिक, इंक्लूडिंग हैंड सॉप टू। अभी ये सारी बारबेक्यू का सामान आ गया है।
और ये सारे क्रॉकरीज। देखें, दिस इज द रियल स्किन। जी हाँ, इट्स अ कम्प्लीटली अ रियल स्किन। You know how much it cost? $300. It's good for camping too. Super interested है, देखिए मल्टी टूल सब कुछ इसके अंदर 3 in 1। वेरी नाइस। इसकी प्राइस होगी कोई $22। सही है, रीजनेबल है, इट्स नॉट दैट मच। वेरी नाइस। मेरा बस एक जगह पे बहुत दिल आ गया है। आई रियली लाइक दिस थिंग, वेरी नाइस। तो यहाँ डेकोरेशन की भी काफ़ी यूनिक यूनिक चीज़ें पड़ी हैं। बट बिफोर आई वांट टू शो यू दिस कप्स, लुक एट दैट। That's very nice. Dear coffee, I cannot be expressed how much you've been to me. इसकी प्राइस per cup should be like $11। जो कॉफ़ी लवर्स हैं उनको ये चीज़ मेरी तरफ से गिफ्टेड। जो कॉफ़ी लवर्स के लिए इट्स वेरी यूनिक कप्स, यू नो, वेरी नाइस। और हाँ, माई बैड वॉज इन जॉर्जिया। ये जगह टेनेसी में नहीं है। मुझे लगा कि हम टेनेसी आ गए, बट जब मैंने सही से सर्च किया, थोड़ी रिसर्च की, तो वी आर स्टिल इन जॉर्जिया। सो दिस प्लेस लोकेटेड इन जॉर्जिया। Cutting board, pure wood. Ah, very nice. $8. It's very unique. This thing is good. It's quite small, but it's quite heavy. $8. Very nice. But अच्छा खासा heavy है ये। It's good जैसे आपने कुछ मेल्ट करना हो, कुछ चीज़ में रखना हो, ऐसे ख़राब ना हो, तो it's good for that. अगर किसी को ये वाले कटिंग बोर्ड्स नहीं पसंद, तो हमारे पास दूसरा ऑप्शन है। लेट मी शो यू। ये देखिए, मार्बल के कटिंग बोर्ड्स। Isn't it unique? Look at that. Ooh, it's quite heavy. ये देखिए, अभी मैंने ये एरिया ख़त्म करके आई वांट टू शो यू दिस। कितना रश है, कितना क्राउड है। ये देखिए, लुक एट दैट। जैसे कि आप लोगों को सैंडविचेस खाना है, आप लोगों को फज खानी, तो गाइस कम हियर एंड ऑर्डर। और यहाँ फ्रेश मेड बनाते हैं, उसी वक्त आपको देते हैं। सो इट्स क्वाइट गुड। इट्स वेरी बिग लाइन। दिस प्लेस इज वेल नोन फॉर बीफ teriyaki jerky, beef jerky, yeah, all marinade जिसको चाहिए, जितना पाउंड चाहिए, you can see per pound। और यहाँ आपको फ्रूट सैलड हर चीज़ मिल जाएगा। इनके ही खुद के लोकल ब्रांड्स हैं। You can get everything in here. It's prepared turkey with cheese, ready to go. Eating this. It's not that much, so it's pretty good price. जैसे वो स्टेशन है, like आप you can get sweets, sausage, turkey, pulled pork, but here you can order। अगर आपको fresh on to go चाहिए, so आप इधर order कर सकते हैं। तो आप इधर ऑर्डर कर सकते हैं, बट दिस इज़ राइट नाउ आउट ऑफ ऑर्डर। बट जैसे आपको और फ्रेश चाहिए, अगर आपको वहाँ से नहीं चाहिए, तो आप यहाँ ऑर्डर कर सकते हैं। दे विल मेक इट फॉर यू। मुझे आपको ये दिखाना है, इनका कुकी डो, चिक एंड ईटेबल कुकी डो स्टेशन। ये तो बहुत ही मज़े के होते हैं। इनके सिनेमन ग्लेज पिकन्स, कैशू भी होते हैं, आलमंड, इंक्लूडिंग दिस। बहुत मज़े, मैं हमेशा लेती हूँ। लास्ट टाइम आई थी, फर्स्ट टाइम, उस वक्त मैंने लिए थे। इट्स क्वाइट गुड। और यू कैन सी यहाँ दे आर मेकिंग इट। सॉरी, here they're making it fresh. I told you they are very well known. So they are making. अभी sandwiches हैं, ये बना रहे हैं। This is a biscuit. You can see club melt. Or it's quite hot. It's a fried chicken sandwich, apple pie. पूरा स्टेशन लगा हुआ उधर से।
और I think is per person is $8. Per burger is $8. आपने सही सोचा, यहाँ मफिन्स भी मिलते हैं जो हर गैस स्टेशन में नहीं अवेलेबल होते. मफिन्स, बार्स, फज, you can get everything in here. Told you, ये बहुत यूनिक जगह है. कोई फज लवर है, they make by order, पहले से बना के रखते हैं पर ऑर्डर आपको देते हैं if you want to try. See that, मजे के हैं. ये वही सेम है उन्होंने डाले थे बट ये डिफरेंट डिफरेंट उसमें है. You can see इसकी प्राइस होगी $10. pecans, cashew nuts, almonds. और इस जगह पे रेगुलर फाउंटेन ड्रिंक्स को छोड़ के टोटल 80 फाउंटेन ड्रिंक्स हैं. इतनी सारी, यस बिल्कुल सही सुना आपने. इतनी सारी वैरायटीज हैं इधर. लेट मी शो यू सम. जैसे कुछ जगह पे मिलता है कुछ जगह पे नहीं मिलता. स्पेशली समथिंग यूनिक. और इनका ये बहुत अच्छा लगा मुझे. ब्लूबेरी, पोमेग्रेनेट, आलमंड. नाइस. इनकी प्राइस, ओह सॉरी ये $3. आई एम ब्लाइंड. और ये है कॉफ़ी एरिया जहाँ आपको लाइक 10 किस्म की डिफरेंट कॉफ़ीज मिल जाएंगे. और ये क्रीमर्स, आपने कुछ भी फ्लेवर्स डालना है तो ब्रू करना है, कोई भी फ्लेवर आप ऐड कर सकते हैं, एंजॉय कर सकते हैं. और इनका हाउस ब्लेंड कॉफ़ीज भी है. एवरीथिंग इज टू गो. आप ले सकते हैं इनका मफिन्स. किसी गैस, बहुत मुश्किल से गैस स्टेशन में आइस कॉफ़ीज मिलती हैं. आई थिंक दैट्स क्वाइट यूनिक फॉर मी. जैसे जैसे आपने कहीं रुकना है आप किसी डंकिन में मिल जाएगा बट यहाँ पे या सेकंड प्लेस लाइक यू कैन से. और हाँ, यहाँ ऑलमोस्ट 400 से ज़्यादा वेराइटीज़ हैं कोल्ड ड्रिंक्स की जो फ्रिज में अवेलेबल हैं. और यहाँ इनके पास टोटल 15-20-25 फ्रिज हैं लगे हुए जिसके अंदर से 400 से ज़्यादा वेराइटीज़ ऑफ ड्रिंक्स हैं जो आपको उस जगह पे नहीं मिलेगा. सो यस, क्वाइट यूनिक. और चलो कुछ लेते हैं पीने के लिए, बहुत गर्मी है बाहर. सो आप देख सकते हैं हर तरह का एक डिफरेंट सेक्शन बना हुआ है. उसमें क्या है, उसमें क्या है. स्पोर्ट्स ड्रिंक से कुछ लेना, सो आई नो हैव टू कम ऑल द वे हियर. मुझे हर जगह जाके ढूंढना नहीं पड़ेगा कि इसमें स्पोर्ट्स ड्रिंक है या उस साइड वाले में नहीं. सो मुझे बहुत यूनिक लग रहा है, इंटरेस्टिंग लग रही है. आई वांट टू ट्राई दिस. इसमें ब्लैक भी है, सो लेट्स गेट दैट. Oh, I don't know which one is good. So many options. अभी मैंने ये लिया है, मुझे बहुत अच्छा लगा है. Looks good. एक ब्लड ऑरेंज का और एक रेगुलर ऑरेंज. So let's see कैसा होता है. इंक्लूडिंग यहाँ काफ़ी अच्छी वैराइटीज़ है चिप्स की. If you guys interested, like मुझे बहुत मज़े के लग रहे हैं चिली लाइम. So let's try. I'm not a chips fan. Ouch. बच गया. I'm not a chips fan, but let's try. It's okay. Including अगर आप traveling कर रहे हैं, if you feel sick or if you get a headache or something, so इसकी सब medicines यहाँ हैं. तो अभी ड्रिंक्स लेके यहाँ कुछ सैंडविचेस देखते हैं, कुछ अच्छा लगा आई विल बाय. अदरवाइज मुझे यहाँ के पिकान्स बहुत पसंद है. कैरमलाइज सिनेमन वाले, सो गुड. वो और यहाँ के आलमंड्स बहुत मज़े के होते हैं. मुझे काफ़ी लोगों ने बोला जाके आलमंड ज़रूर ट्राई करना है इनके. सो आई होप अच्छे हों. आई वाज टॉकिंग अबाउट दैट ट्रॉपिकल्स मिक्स मेगा नट्स almonds, pecans, pumpkin seed. Looks pretty good. It's like $4, not bad. जब भी मैं किसी ट्रैवल में जाती हूँ, कुछ जगह गैस स्टेशन रुकती हूँ तो मैं ये हमेशा लेती हूँ. आई लव दिस वन. ओह सो गुड दिस थिंग. ये बहुत मज़े के होते हैं. दिस वन, दिस टू. दैट्स क्वाइट क्यूट स्ट्रॉल्स का. वेरी नाइस. आप इधर आओ, ये चीज़ ना लो, ये कैसे हो सकता है. You can see there, give you try the key lime fudge if you guys interested. But, oh, banana pudding भी है. Nice.
वेरी नाइस। चलो वहाँ से लेके चलता फिरता बुग्गी। Cute. Look at that. Wow, they have everything. और यहाँ कुछ हंटिंग का सामान भी है। हंटिंग से रिलेटेड काफी चीजें पड़ी हैं। I'm sure this is quite good. $180 depends कौन से सबके different price range है। It's quite nice. चलो मैं वीडियो को यहीं करती हूँ एंड थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग। आई होप आज की वीडियो आपको बहुत अच्छी लगी होगी। मुझे तो बहुत अच्छी लगी हुई है। आई रियली लाइक दिस प्लेस। मुझे बहुत पसंद है ये जगह। और चलो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करना और मुझे बताना कमेंट्स में आपको मेरी वीडियो कैसी लगी। सो स्टे ट्यून्ड फॉर द नेक्स्ट वीडियो। बाय।